वेरी गुड मॉर्निंग एवरी वन। सो इन टुडेज लेक्चर वी आर गोइंग टू हैव अ डिस्कशन अबाउट इंजीनियरिंग स्किल्स एंड स्पेसिफिकली वी आर गोइंग टू हैव लर्न अबाउट व्हाट डू यू मीन बाई वर्नियर स्किल्स, हाउ वी कैन ड्रॉ वर्नियर स्केल इन केस ऑफ इंजीनियरिंग ड्राइंग। सो बेसिकली वैन वी टॉक अबाउट वर्नियर स्केल, वर्नियर स्केल्स आर यूज टू मेजर वेरी स्मॉल यूनिट्स विद ग्रेटर एक्यूरेसी। सो दीज आर यूज टू मेजर स्मॉल यूनिट्स विद बेटर एक्यूरेसी। और इन अदर वर्ड्स वी कैन से दैट इट इज अ मॉडिफाइड फॉर्म ऑफ अ डायगनल स्केल। ओके, व्हाई वी आर कॉलिंग इट अ मॉडिफाइड फॉर्म, दैट वी कैन अंडरस्टैंड व्हेन वी विल बी गोइंग टू सॉल्व द questions related to the vernier scale, that there you can easily understand why I am calling it the modified form of the vernier scale. So basically vernier scales are two types. First one is the forward vernier scale, and second one is the backward vernier scale. Now, what is the difference between these two vernier scales? That is the difference of vernier scale division and main scale division. And what do you mean by vernier scale division and main scale division? That I can show you with the help of a vernier scale. Here in this picture, you can easily see this, it is a vernier caliper, and there are two scales. First one is this mid one, this is called main scale. And this sliding scale, it is called vernier scale. So when I am saying main scale division, that means what is the minimum this distance which is this main scale is representing? That is the main scale division. Similarly, when I am saying that vernier scale division, so what is the minimum distance that this vernier scale is representing? Now in our engineering drawing case, it is the same, like we have drawn a scale, like let's consider a plane scale case, and in plane scale we have divided it into number of parts. Okay, now this smallest division on the main scale will be representing some actual distance. Okay, for example, this smallest distance may be representing 10 kilometer, maybe representing 10 meter, or maybe representing 0.1 meter. That depends on the type of scale or what units you are trying to represent, or which type of scale we are using. Okay, so this smallest division which is being represented, it is called the main scale division. Similarly, on vernier scale, what is the smallest division, that is what is the distance which is represented by the smallest division, which is called vernier scale division. Okay, now another thing, in case of least vernier scale, the least count is represented by difference of the vernier scale division and main scale division. Whatever is greater, that from that division we subtract the other division. Means agar mere paas vernier scale division bada hai quantity mein और बिगर यूनिट को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो मैं वर्नियर स्केल से मेन स्केल डिवीजन सब्ट्रैक्ट करूंगा। कॉन्ट्ररी, इफ मेन स्केल डिवीजन इज रिप्रेजेंटिंग बिगर डायमेंशन और बिगर यूनिट, देन आई विल सब्ट्रैक्ट वर्नियर स्केल डिवीजन फ्रॉम द मेन स्केल डिवीजन। ओके, सो वी कैन राइट इट इज द डिफरेंस ऑफ मेन स्केल डिवीजन माइनस सॉरी वर्नियर स्केल डिवीजन माइनस मेन स्केल डिवीजन। ओके, दिस इज द लीस्ट काउंट ऑफ द वर्नियर स्केल। So first of all, when we talk about forward vernier scale, in case of forward vernier scale, main scale division is always greater than the vernier scale division. So least count will be main scale division minus vernier scale division. On the other hand, in case of vernier scale division, backward vernier scale,
वर्नियर स्केल डिवीजन विल बी ग्रेटर देन द मेन स्केल डिवीजन. सो अगेन द लीस्ट काउंट विल बी वर्नियर स्केल डिवीजन माइनस मेन स्केल डिवीजन. ओके नाउ इफ आई वॉन्ट टू राइट दिस लीस्ट काउंट इन टर्म्स ऑफ मेन स्केल डिवीजन, फॉर एग्जाम्पल दिस मेन स्केल हेयर वी हैव टेकन कंसिडरेशन इन टू कंसिडरेशन दैट दिस मेन स्केल डिवीजन इज टेकिंग लाइक रिप्रेजेंटिंग 10 किलोमीटर और मे बी रिप्रेजेंटिंग 10 मीटर और 0.1. सो इफ मेन स्केल डिवीजन इज रिप्रेजेंटिंग 10 मीटर और माई लीस्ट काउंट इज 0.1 मीटर, सो आई कैन राइट लीस्ट काउंट इज इक्वल टू मेन स्केल डिवीजन बाई 10. वाई? बिकॉज मेन स्केल डिवीजन इज 10 मीटर. ओके सॉरी आई कैन राइट इट पॉइंट बाई 100. ओके बिकॉज इट इज 10 मीटर. अब लीस्ट काउंट इज 0.1 मीटर, तो मैं अगर 100 से 10 मीटर को डिवाइड करूंगा तो आई विल गेट 0.1 मीटर. सो आई कैन राइट दिस लीस्ट काउंट इन टर्म्स ऑफ मेन स्केल डिवीजन बाई सम क्वान्टिटी. ओके दिस इज द स्पेसिफिक केस. नाउ इन केस इन जनरलाइज केस आई कैन राइट इट मेन स्केल डिवीजन बाई सम क्वान्टिटी एन. दैट वी कैन इजिली फाउंड बेस्ड ऑन द क्वेश्चन. ओके सो अगेन इट इज विल बी मेन स्केल डिवीजन माइनस वर्नियर स्केल डिवीजन. फ्रॉम हेयर इफ यू सिंप्लीफाई दिस इक्वेशन यू विल गेट एन वर्नियर स्केल डिवीजन विल बी इक्वल टू एन माइनस वन मेन स्केल डिवीजन. सो दिस इज द बेसिक इक्वेशन विच विल बी यूज फॉर फॉरवर्ड वर्नियर स्केल. सिमिलरली इन केस ऑफ बैकवर्ड वर्नियर स्केल लीस्ट काउंट आई विल अगेन राइट इन टर्म्स ऑफ मेन स्केल डिवीजन बाई एन इज इक्वल टू वर्नियर स्केल डिवीजन माइनस मेन स्केल डिवीजन. सो अगेन वेन यू विल सिंप्लीफाई इट विल कम एन वर्नियर स्केल डिवीजन विल बी इक्वल टू एन प्लस वन मेन स्केल डिवीजन. ओके सो दिस इज द प्रिंसिपल ऑफ वर्किंग ऑन बैकवर्ड वर्नियर स्केल. फ्रॉम हेयर यू कैन इजिली सी दैट इन केस ऑफ फॉरवर्ड वर्नियर स्केल एन माइनस वन मेन स्केल डिवीजन will represent n vernier scale division. So obviously vernier scale division will be less than the main scale division. Okay, on the other hand in case of backward vernier scale here n plus 1 main scale division will represent the n vernier scale division. So when vernier scale division will be greater than the main scale division. Okay, so this is the overall idea of how the vernier scale on which principle vernier scale works. Okay, now why we call it forward vernier scale and backward vernier scale, that the concept lies with the how we draw it. In case of forward vernier scale we start the representation of units from left to right, that's why we are calling it forward. On the other hand in case of backward vernier scale we write the units from right to left. Okay, so that's why in this case we are going backward, in this case we are going forward. So that's from where this is the concept from where the names comes. Okay, now we'll solve a question of two questions of backward vernier scale in this lecture. Okay, so that you will get a better idea how we draw a vernier scale. Okay, so in this question let us see. Construct a backward vernier scale of RF is equal to 1 by 20,000 to read kilometer, show a distance of 1.94. Okay, so from here I can easily see that 1.94 kilometer means I have to read individual kilometer, then 0.9 kilometer, so I have to read individual 0.1 kilometer, or we can say individual hectometer, then again 0.04, so I have to read also 0.01 kilometer, that means decameter. So my scale or my vernier scale should have the least count of 0.01 kilometer. Then only I can measure 0.04 other meter, sorry kilometer. Otherwise I cannot measure 0.04. Okay. So this is the first step. You have to find out what should be the least count of your vernier scale. Otherwise without that you cannot do anything. Okay, अब जब मैंने least count find out कर लिया, now let us say same first of all we have to draw main scale. So main scale drawing is very simple. अभी तक हमने जो भी scale पढ़े हैं like plane scale,
डायगोनल स्केल उसी के बेसिस पे, प्रिंसिपल के बेसिस पे वर्क करता है. सो मेन स्केल फर्स्ट ऑफ ऑल आर एफ, आर एफ इज ऑलरेडी गिवन क्वेश्चन इन क्वेश्चन, सो वी डोंट नीड टू कंप्यूट इट, 20,000. नाउ सेकेंड स्टेप इज एल मैक्स. इन क्वेश्चन एल मैक्स इज नॉट गिवन. ओके, सो वेन एवर द एल मैक्स इज नॉट गिवन, यू हैव टू अज्यूम इट. ओके, नाउ यू हैव टू अज्यूम एल मैक्स द नेक्स्ट इंटीजर विच इज विच विल बी कंप्लीटली डिविजल बाई, ट्राई टू अज्यूम इंटीजर विच कैन बी कंप्लीटली डिविजल बाई 20,000. ओके, सो नेक्स्ट इज 2 किलोमीटर, बट दैट 2 किलोमीटर वी वुड हैव अज्यूम्ड इफ वी आर वर्किंग विद प्लेन स्केल और डायगनल स्केल और कंपेरेटिव स्केल. बट इन केस ऑफ वर्नियर स्केल अज्यूम द नेक्स्ट बिगर इंटीजर. वाई? बिकॉज इफ वी आर अज्यूमिंग 2 किलोमीटर देन वी विल नॉट बी एबल टू रिप्रेजेंट दिस डिस्टेंस इन केस ऑफ वर्नियर स्केल. दैट वी विल सी जस्ट वेन वी कंप्लीट द ड्रॉइंग. ओके, सो इन दिस केस आई एम अज्यूमिंग दिस एल मैक्स एज 3 किलोमीटर. ओके, इफ द डिस्टेंस इज 194 किलोमीटर फॉर एग्जाम्पल, देन यू विल अज्यूम दिस एल मैक्स 300 किलोमीटर, नॉट 200. अबव 300 यू कैन मेजर, यू कैन अज्यूम एनीथिंग. ओके, बट यू कैन नॉट अज्यूम 200 मीटर टू ड्रॉ अ वर्नियर स्केल, बिकॉज देन यू विल नॉट बी एबल टू रिप्रेजेंट 1.94 किलोमीटर ऑन द वर्नियर स्केल. ओके, सो नाउ प्रोसीड फर्दर. एल मैक्स, नाउ नेक्स्ट स्टेप इज लेंथ ऑफ स्केल. सो वॉट शुड बी लेंथ ऑफ स्केल? आर एफ इंटू एल मैक्स, सो 1/20,000 इंटू 3 किलोमीटर. 3 किलोमीटर इफ आई वॉन्ट टू चेंज इन सेंटीमीटर, सो इट विल कम 15 सेंटीमीटर. ओके, सो आई हैव टू ड्रॉ अ स्केल, और इन अदर वर्ड्स आई हैव टू ड्रॉ अ मेन स्केल ऑफ 15 सेंटीमीटर, विच इज दिस 15 सेंटीमीटर इज रिप्रेजेंटिंग अ डिस्टेंस और एक्चुअल डिस्टेंस दैट इज ऑफ 3 किलोमीटर. ओके, सो वॉट विल आई डू? आई विल जस्ट ड्रॉ अ स्केल, और इन अदर वर्ड्स मेन स्केल ऑफ 15 सेंटीमीटर. ओके, नाउ दिस 15 सेंटीमीटर इज रिप्रेजेंटिंग 3 किलोमीटर. ओके, नाउ इफ दिस 15 सेंटीमीटर इज रिप्रेजेंटिंग 3 किलोमीटर, लेट मी गिव द डायमेंशनिंग. दिस इज द 15 सेंटीमीटर. ओके, सो दिस डिस्टेंस इज एक्चुअली रिप्रेजेंटिंग थ्री किलोमीटर. So for reading individual kilometer, I have to divide it 3 into 3 parts. Otherwise, I cannot read individual kilometer. Okay. So now I will divide it into 3 parts. Let's say 3 equal parts. Okay. Keep that in mind. Okay. Now this each division represent 1 kilometer. Again, we have to also measure 1 kilometer, 0.1 kilometer. Sorry. Okay. This is the 0.1 kilometer. This also we have to measure. So for measuring the 0.1 kilometer or 1 hectometer, I have to divide this 1 kilometer into 10 parts, because 1 kilometer, if I am dividing 10 parts, so it will be 0.1 kilometer, a individual part. Okay. So I will be dividing these parts into 10 equal parts, one division. Okay. So let us say 1. Okay, I have created a bigger part, so let me erase it. Okay, already 10 is completed, so that's why I'm erasing it. But keep that in mind, all these three parts are equal. Okay, I'm drawing it roughly, that's why I'm not using scale, that's why these three parts are looking not equal. Okay, but these all three parts are equal. Now next step is to divide whole main scale, okay, into same number of parts which we have done in first part. So this part also we have to draw 10 equal parts.
सिमिलरली लास्ट वन, नाउ वी विल स्टार्ट अगेन सेम फ्रॉम जीरो. इट विल बी 1 किलोमीटर, इट विल बी 2 किलोमीटर. अगेन दिस स्मॉल डिवीजन आर 0.1 किलोमीटर, सो दिस विल बी 0.1, 0.2, 0.3, अगेन अप टू 1 किलोमीटर, 0.9, 0.8, 7, 0.6, 0.5, 0.4. ओके सो दिस वी हैव कंप्लीटेड द मेन स्केल. ओके नाउ वी विल प्रोसीड टू वर्क फॉर द वर्नियर स्केल. सो नाउ वी हैव टू ड्रा अ बैकवर्ड वर्नियर स्केल. सो मेन इक्वेशन फॉर बैकवर्ड वर्नियर स्केल इज लीस्ट काउंट इज इक्वल टू वर्नियर स्केल डिवीजन माइनस मेन स्केल डिवीजन. ओके एंड लीस्ट काउंट इज 0.01 किलोमीटर. ओके 0.01 किलोमीटर. ओके अब इसी लीस्ट काउंट को मैंने क्या बोला था आपको कि वी हैव टू राइट इट इन टर्म्स ऑफ मेन स्केल डिवीजन. तो आई कैन राइट मेन स्केल डिवीजन डिवाइडेड बाई एन. और मेन स्केल डिवीजन यहाँ से देखते हैं, एक मेन स्केल डिवीजन जो स्मॉलर यूनिट है दिस डिस्टेंस इज रिप्रेजेंटिंग व्हाट, 0.1 किलोमीटर. ओके मुझे पूरा बिगर वाला डिवीजन नहीं देखना, मुझे स्मॉलेस्ट डिवीजन देखना है क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, दैट इज मेन स्केल डिवीजन. ओके सो हेयर मेन स्केल डिवीजन इज 0.1 किलोमीटर डिवाइड बाई एन. जब आप इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे सो किलोमीटर विल कैंसिल आउट, 0.01 डिवाइड 0.1 डिवाइड बाई 0.01, सो एन विल कम 10. ओके सो लीस्ट काउंट आई कैन राउट राइट इन टर्म्स ऑफ मेन स्केल डिवीजन बाई 10. ओके अगेन वर्नियर स्केल डिवीजन माइनस मेन स्केल डिवीजन. फ्रॉम हेयर वी कैन इजिली कंक्लूड दैट इट विल कम 10 वर्नियर स्केल डिवीजन इज इक्वल टू 11 मेन स्केल डिवीजन, दैट यू कैन गेट बाई सिंप्लीफाइंग इट. ओके सो दिस इज द प्रिंसिपल ऑन विच वी विल ड्रॉ द वर्नियर स्केल ऑन आवर बैकवर्ड वर्नियर स्केल. ओके नाउ दिस अगेन यू विल कम, यू कैन वेरीफाई बाय चेकिंग दैट मेन स्केल डिवीजन इज 0.1 किलोमीटर, दिस यू डिवाइडिंग 10, सो इट विल गेट, यू विल गेट 0.1 किलोमीटर. दिस इज द लीस्ट काउंट, सो दिस इक्वेशन इज करेक्ट. ओके नाउ वॉट दिस इक्वेशन इज टेलिंग अस कि वी हैव टू टेक 11 मेन स्केल डिवीजन. ओके देन दैट 11 मेन स्केल डिवीजन की लेंथ का मुझे वर्नियर स्केल ड्रॉ करना है एंड दैट वर्नियर स्केल को मुझे 10 पार्ट्स में डिवाइड करना है. आ रहा समझ में? वंस अगेन आई एम रिपीटिंग, वी हैव टू टेक 11 मेन स्केल डिवीजन की लेंथ. ओके उस लेंथ का आपको वर्नियर स्केल बनाना है, देन उस वर्नियर स्केल को आपको 10 पार्ट्स में डिवाइड करना है. ओके सो लेट अस सी हाउ विल डू दैट. सो 11 मेन स्केल डिवीजन मतलब क्या हुआ, सी फ्रॉम हेयर इफ आई विल स्टार्ट दिस विल बी 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. फ्रॉम अप टू फ्रॉम दिस पॉइंट टू दिस पॉइंट इट इज ओनली 10 डिवीजन, वी हैव टू टेक 11, सो दिस इज 10 11. ओके सो दिस डिस्टेंस, इस डिस्टेंस का मुझे क्या बनाना है, वर्नियर स्केल स्केल ड्रॉ करना है सबसे पहले, फर्स्ट दिस इज द फर्स्ट स्टेप. ठीक है बट ये डिस्टेंस का बनाना है, बट मुझे स्टार्ट कहां से करना है वर्नियर स्केल ड्रॉ करना, 0 पॉइंट से, कीप दैट इन माइंड. ओके सो दिस जो रेड कलर की डिस्टेंस है मैंने शो करी, इसको आप कंपस में ले सकते हैं और यहां से लेके आप सेम रेड कलर डिस्टेंस रिप्रेजेंट कर रही है उस डिस्टेंस का वर्नियर स्केल ड्रॉ कर सकते हैं. So I will draw a vernier scale in green line with the help of green line. So this will be your length of vernier scale, which is equal to 11 main scale division. Okay. Now इस length का ही मुझे sorry vernier scale draw करना है. Okay. Let me erase it. Erase this. Because we don't need this now. Okay. जो रेड कलर के डॉट्स मैं बनाई दैट इज ओनली फॉर द काउंट, दैट वॉज ओनली फॉर द काउंटिंग, इसकी हमें जरूरत नहीं है. ओके सो नाउ दिस इज माई ग्रीन कलर इज रिप्रेजेंटिंग
वर्नियर स्केल. ओके, अब इस वर्नियर स्केल को आई हैव टू डिवाइड इन 10 पार्ट्स. ओके, बिफोर दैट लेट अस सी व्हाट अ सिंगल वर्नियर स्केल डिवीजन विल रिप्रेजेंट. ओके, फॉर एग्जांपल मेरा माय वन मेन स्केल डिवीजन इज रिप्रेजेंटिंग 0.1 किलोमीटर, वो हमने अभी देखा है. ओके, वन मेन स्केल डिवीजन इज रिप्रेजेंटिंग व्हाट, 0.1 किलोमीटर. तो आई वांट टू नो कि एक वर्नियर स्केल डिवीजन कितना किलोमीटर रिप्रेजेंट करेगा या कितने डिस्टेंस रिप्रेजेंट करेगा, उसको मैं इस इक्वेशन से हेल्प से फाइंड आउट कर सकता हूँ. तो वन वर्नियर स्केल डिवीजन विल बी व्हाट, 11 मेन स्केल डिवीजन डिवाइड बाई 10. ओके, 11 मेन स्केल डिवीजन डिवाइड बाई 10. सो 11 मेन स्केल डिवीजन की लेंथ 0.1 किलोमीटर डिवाइड बाई 10. सो वेन यू विल सॉल्व इट, इट विल कम 0.11 किलोमीटर. दिस इज वन वर्नियर स्केल डिवीजन. ओके, सो एक वर्नियर स्केल डिवीजन विल रिप्रेजेंट 0.11 किलोमीटर. नाउ विद द हेल्प ऑफ दिस यू कैन अगेन वेरीफाई द लीस्ट काउंट. सी आई हैव सेड दैट लीस्ट काउंट इज वर्नियर स्केल डिवीजन माइनस मेन स्केल डिवीजन. अभी हमने फाइंड आउट किया वर्नियर स्केल डिवीजन 0.11 किलोमीटर, मेन स्केल डिवीजन इज 0.1 किलोमीटर. वेन यू विल सब्ट्रैक्ट इट, इट विल कम 0.01 किलोमीटर, विच इज अगेन आवर मेन लीस्ट काउंट. ओके, सो वॉट एवर वी आर डूइंग इट्स करेक्ट टिल नाउ. ओके, नाउ वी हैव टू डिवाइड इट इंटू 10 पार्ट्स. सो लेट मी डिवाइड इट इंटू 10 पार्ट्स. Okay, so from here now I will write it is 0. One vernier scale division is bending 0.11 kilometer. So this is 0.11. Again, you will add 0.11, so it will come 0.22. Again, 0.33, 0.44, 0.55, 0.66, 0.77, 0.88, 0.99, and again, what? It will come 1.1. Okay, 0.99 plus 0.11, so it will come 1.1. Okay, so this we have completed the backward vernier scale for this problem. Okay, so this blue color is representing, or white color is representing main scale, this green color is representing vernier scale. So that is the overall construction of the vernier scale, backward vernier scale. Now we have to represent 1.94 kilometer. For that, first of all I will decompose into it or expand it into 1 kilometer plus 0.9 kilometer plus 0.4 kilometer. Okay, now you have to check what is the distance out of these three distance, what is the distance which you cannot measure on main scale. Matlab kaun si distance is aisi hai is pe jo aap main scale mein measure nahi kar sakte. So 1 kilometer, this is the length which is representing 1 kilometer. So I can measure 1 kilometer on main scale easily. Okay, 0.9 किलोमीटर, ये सारे डिस्टेंस जो है 0.11 है. सो ऑब्वियसली बात है, अगर मैं इसको 9 पार्ट्स ऐड करूंगा तो 0.9 इजीली मेजर कर सकता हूँ. सो आई कैन रीड इट, सॉरी दिस वाज 0.04, दिस इज 0.04. ओके, सो लास्ट इज 0.04 किलोमीटर. सी द लीस्ट डिवीजन ऑन मेन स्केल इज पॉइंट रिप्रेजेंटिंग 0.1 किलोमीटर. तो यू कैन नॉट रीड 0.04 किलोमीटर ऑन मेन स्केल. ओके, so this distance I cannot measure on main scale. So for that, what I will do, I will check on vernier scale where this 0.04 digit is coming. So you can start checking from here, 0.11, 0.22, 0.33, 0.44. At this point, only this point, there will be a single digit, or कहीं और कहीं match नहीं होगा. सिर्फ एक ही point पर आपकी ये 0.04 दिख रहा है आपको. So what you will do, out of this 1.94, मैं 0.44 को सब्ट्रैक्ट कर दूंगा. ओके, 0.44 आई विल सब्ट्रैक्ट इट, तो इट विल 0.15. ओके, तो मैंने क्या किया, इस 1.94 डिस्टेंस को दो पार्ट में डिवाइड कर दिया. फर्स्ट इज 0.44 और अनदर इज 1.5. अब सी इस 1.5 इस पूरी
डिस्टेंस को मैं इजीली मेन स्केल पे मेजर कर सकता हूँ और रिप्रेजेंट कर सकता हूँ. पॉइंट दिस 0.44 आई विल रिप्रेजेंट ऑन वर्नियर स्केल. इट विल वेरी सिंपल नाउ. 1.5 रिप्रेजेंट करने यू हैव टू रिप्रेजेंट. सो दिस इज 1.1 0.2 0.3 0.4 0.5. ओके सो फ्रॉम दिस टू दिस डिस्टेंस दिस विल बी 1.5. ओके अगेन फ्रॉम हेयर टू हेयर दिस विल बी 0.44 0.5. सो आई हैव टू रिप्रेजेंट आई डोंट हैव टू रिप्रेजेंट दिस इंडिविजुअली. मुझे ये पूरी डिस्टेंस रिप्रेजेंट करनी है एक साथ. तो क्या करूँगा यहाँ से लेके टू दिस पॉइंट दिस डिस्टेंस विल रिप्रेजेंट माई 1.94 किलोमीटर. ओके तो दिस इज द मेथड टू रिप्रेजेंट अ डिस्टेंस ऑन वर्नियर स्केल. आपको पूरी डिस्टेंस को डिवाइड करना होगा वर्नियर स्केल पे क्या रिप्रेजेंट करना है और मेन स्केल पे क्या रिप्रेजेंट करना है. देन यू कैन रिप्रेजेंट इट ऑन अ वर्नियर स्केल. ओके सो आई होप कि कुछ आइडिया मिल गया होगा आप लोगों को कि हाउ टू ड्रॉ वर्नियर स्केल. नाउ वी विल सॉल्व वन मोर क्वेश्चन. ओके एक और लास्ट क्वेश्चन सॉल्व करेंगे बैकवर्ड वर्नियर स्केल का सो दैट यू विल गेट और ब्रीफ वेरी गुड आइडिया कि मैं क्यों यूज कर रहे हैं. ओके सो इन दिस क्वेश्चन इट इज सेइंग दैट एक्चुअल लेंथ ऑफ 600 मीटर इज रिप्रेजेंटेड बाय अ लाइन 30 सेंटीमीटर ऑन अ बिल्डिंग कॉलोनी प्लान. Draw a backward vernier scale to read up to 400 meters. So Lmax is given already question. You don't have to assume it. Draw the scale for least count of 0.5. So least count is also given in the question. And on this scale mark 205, 204.5 and 176.5. Ye distance aapko mark karni hai on this scale. Okay. So let us proceed. First of all, again, we have to find out RF. RF will be drawing distance that is 30 centimeter. Divided by 600 meter. Okay, so again, if you will change this meter into centimeter, 30 centimeter divided by 600 into 100. Okay, so it will come 1 by 2000. Okay, so this is the RF of the question, RF of the क्वेश्चन. ठीक है सो 1 by 2000. नाउ नेक्स्ट नेक्स्ट स्टेप इज लेंथ ऑफ स्केल. सो लेंथ ऑफ स्केल विल बी आर एफ 1 by 2000 मल्टीप्लाई विद योर एल मैक्स. दैट एल मैक्स इज गिवन 400 मीटर. ओके सो अगेन यू विल चेंज 400 मीटर इनटू सेंटीमीटर. सो इट विल 400 by 20. सो इट विल कम 20 सेंटीमीटर. ओके सो we have to draw a scale of 20 centimeter which is representing an actual distance of 400 meter. Okay, so let us draw next page. Let us say this is 20 centimeter. Twenty centimeter, and this 20 centimeter is representing four hundred meter. Okay, now we have to read individual kilometer. See. आपको ये डिस्टेंस शो करनी है 204.5. ऑब्वियसली बात है जब तक आप इंडिविजुअल सॉरी 100 मीटर आपको रीड करना होगा देन यू हैव टू रीड 10 मीटर्स देन इंडिविजुअल मीटर्स एंड 0.5 मीटर आल्सो यू हैव टू मेजर. ओके सो फर्स्ट टोटल 400 आई विल डिवाइड इट इनटू फोर पार्ट्स टू रिप्रेजेंट 100 मीटर. ओके सो इंटेंशनली आई एम मेकिंग दिस फर्स्ट पार्ट बिगर सो दैट आई कैन क्लियरली शो द स्केल. ओके but all these four parts will be equal. So this is your first, second, third, fourth. Okay, मैं फिर से बोल रहा हूँ intentionally मैंने इसको पहले पार्ट को थोड़ा बड़ा शो कर रहा है बिकॉज
मैं आपको क्लियरली यहाँ पे डिवाइड करके शो कर पाऊँ, बट ये सारे पार्ट्स इक्वली डिवाइड होंगे. ओके, सो दिस इज योर 0, टोटल 400 था, मैंने 4 पार्ट में डिवाइड किया, तो इंडिविजुअल 100, 200, 300. ओके, नाउ अगेन 10 10, आई हैव टू ऑल्सो रीड 10 किलोमीटर, सॉरी 10 मीटर्स. सो अगेन आई विल डिवाइड इट इनटू 10 पार्ट्स, सॉरी 10. ओके, इंडिविजुअल विल बी 0. सॉरी 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 एंड 100. ओके, सो यहाँ पर हमने मेन स्केल कंप्लीट कर लिया. अब हमको क्या करना है, नाउ वी वॉन्ट टू ड्रॉ द वर्नियर स्केल. ओके, सो अगेन वी मूव बैक, फिर अगेन वी हैव टू ड्रॉ बैकवर्ड वर्नियर स्केल. सो फॉर बैकवर्ड वर्नियर स्केल, लीस्ट काउंट शुड बी इक्वल टू 1 वर्नियर स्केल डिवीजन माइनस 1 मेन स्केल डिवीजन. ओके, नाउ लीस्ट काउंट इज गिवन इन क्वेश्चन एज 0.5 मीटर. ओके, सो इसको अगर मैं मेन स्केल डिवीजन के टर्म्स में लिखना चाहूँ, सो मेन स्केल डिवीजन बाई एन, एंड मेन स्केल इज रिप्रेजेंटिंग वॉट, 10 मीटर बाई एन. सी, जो इंडिविजुअल डिवीजन है मेन स्केल का वो 10 मीटर रिप्रेजेंट कर रहा है. सॉरी आई हैव नॉट डिवाइडेड द रिमेनिंग पार्ट, रिमेनिंग पार्ट को भी आपको डिवाइड करना होगा 10 10 पार्ट्स में. एंड द मेन आइडिया वाई वी आर डिवाइडिंग इट रिमेनिंग पार्ट इंटू हाफ ओनली, बिकॉज ऑफ क्लियर फॉर द क्लियरिटी, क्लियरली विजिबल हो डिस्टेंसेज और यूनिट्स, इसलिए हम इसको हाफ में डिवाइड कर रहे हैं. दैट्स द ओनली रीजन. ये हमने कम्प्लीटली डिवाइड कर दिया, और ईच ईच स्मॉल डिवीजन इज रिप्रेजेंटिंग 10 किलोमीटर. ओके, सो मेन स्केल डिवीजन इज 10 किलोमीटर, सॉरी 10 मीटर, आई एम सो सॉरी, 10 मीटर. सो फ्रॉम हेयर यू विल गेट एन इज इक्वल टू 20. ओके, 10 बाई 0.5, सो यू विल गेट 20. सो आई कैन राइट इस लीस्ट काउंट इज मेन स्केल डिवीजन डिवाइड बाई 20 इज इक्वल टू 1 वर्नियर स्केल डिवीजन माइनस 1 मेन स्केल डिवीजन. ओके, सो फ्रॉम हेयर इफ यू विल सॉल्व इट, यू विल गेट 20 वर्नियर स्केल डिवीजन शुड बी इक्वल टू 21 मेन स्केल डिवीजन. ओके, सो अगेन दिस व्हाट दिस इक्वेशन इज सेइंग कि मुझे 21 मेन स्केल डिवीजन की लेंथ लेनी है, उस लेंथ का मुझे वर्नियर स्केल ड्रॉ करना है, और उस वर्नियर स्केल को मुझे 20 पार्ट्स में डिवाइड करना है. ओके, सो लेट अस सी, 21 मेन स्केल डिवीजन, 21 मींस 10 इज फ्रॉम हियर टू 0, अगेन फ्रॉम हियर 0 टू 100 इज 20, देन वन मोर 21. सो यहाँ दिस डिस्टेंस फ्रॉम हियर टू हियर, ये डिस्टेंस मुझे लेनी होगी, और स्टार्ट कहाँ से करना है ड्रॉ करना, 0 पॉइंट से. यहाँ से मैं स्टार्ट करूँगा बैकवर्ड डायरेक्शन में वर्नियर स्केल ड्रॉ करना. ओके, विद दिस 21 मेन स्केल डिवीजन की लेंथ लेके, सो लेट मी ड्रॉ इट. लेट अस से दिस इज द लेंथ. ओके, सो दिस इज द वर्नियर स्केल. नाउ आई हैव टू ड्रॉ इट दिस वर्नियर स्केल. Oh, sorry, I have to divide this vernier scale into 20 parts. Before that, again, we will see what this vernier scale division is representing. So again, it will be 21 mean scale division
डिवाइड बाई 20, मेन स्केल डिवीजन इज रिप्रेजेंटिंग व्हाट, 10 मीटर डिवाइड बाई 20, यहाँ से क्या आ जाएगा, फ्रॉम हेयर यू विल गेट 10.5 मीटर। ओके, सो वर्नियर स्केल डिवीजन इज 10.5, पुट इट ऑल दीज थिंग इन टू दिस इक्वेशन, सी लीस्ट व्हाट विल बी द लीस्ट काउंट, वर्नियर स्केल डिवीजन 10.5, मेन स्केल डिवीजन 10, सो यू विल गेट 0.5 मीटर। सो अगेन वी आर गेटिंग द लीस्ट काउंट एज डिजायर्ड। ओके, नाउ एक वर्नियर स्केल डिवीजन इज रिप्रेजेंटिंग 10.5 मीटर्स, सो लेट मी डिवाइड इट इन टू 20 parts। ओके, आई हैव डिवाइडेड इन टू 20 parts। ओके, अब अगेन वी विल स्टार्ट राइटिंग द यूनिट्स, दिस इज 0, दिस इज 10.5। ओके, नाउ यू आर एडिंग 10.5 इन टू 10.5, अगेन 10.5, तो दिस विल बी 21, देन अगेन 10.5, दैट विल बी 31.5, अगेन 10.5, सो 42, अगेन 42.5, सॉरी 52.5, फिर 63, 73.5, 84, 94.5, ओके, देन 94.5 प्लस 10.5, 105, अगेन 105 प्लस 10.5, इट विल गेट 115.5, देन प्लस 10.5, 126, अगेन 136.5, देन 147, 157.5, अगेन 10.5, सो 168, 178.5, ओके, 189, 199.5, ओके, देन लास्ट 199.5 प्लस 10.5, दैट विल बी 210। ओके, दीज ऑल यूनिट्स आर इन मीटर, कीप दैट इन माइंड। ओके, सो मैंने कुछ नहीं किया, सिर्फ यूनिट रिप्रेजेंट करी है, एक डिवीजन 10.5 रिप्रेजेंट कर रहा है, 10.5 10.5 को ऐड करते करते हम लोगों ने 210 तक कंप्लीट कर लिया। ओके, सो दिस इज आवर वर्नियर स्केल, बैकवर्ड वर्नियर स्केल फॉर दिस क्वेश्चन। अब मुझे क्या करना है, हम लोग क्या करना है, रिप्रेजेंट करनी है क्या, वॉट यू हैव टू रिप्रेजेंट दिस डिस्टेंस। ओके, 204.5, लेट अस सी कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, अगेन 204.5, मैं क्या करूँगा फिर से इसको एक्सपेंड करूँगा, सो आई कैन राइट 200 मीटर प्लस 4 मीटर प्लस 0.5 मीटर, सी फ्रॉम आउट ऑफ दीज यूनिट्स यू कैन मेजर 200 मीटर इजिली बाय, क्योंकि 100 मीटर का मेन स्केल पे आप मेजर कर सकते हैं, बट 4 मीटर यहाँ पर जो मिनिमम डिस्टेंस है मेन स्केल पे दैट इज ऑफ 10 मीटर, सो यू कैन नॉट मेजर मेन स्केल 4 मीटर, सिमिलरली यू कैन नॉट मेजर 0.5। तो आपको जो स्केल में वर्नियर स्केल में यूनिट मैच करानी है दैट विल बी शुड बी 4.5, दैट यूनिट शुड बी एंडिंग द 4.5। लेट अस सी वेयर इज द 4.5, 0.5 इधर है ही नहीं, 1.5 अगेन, 2, 2.5, 3, 3.5, 4, हियर इट इज 4.5, 94.5, सो 4.5 इज मैचिंग, सो व्हाट आई विल डू, आई विल सब्ट्रैक्ट
204.5 and subtract 94.5 from it. So it will come 0, 0 from here, 1, 1, 0. Okay. So out of 204.5, I will read 94.5 on vernier scale and I will read 1110 on main scale. That's it. So let us see. 1110, 100 meter and 1. So this is 1110. Okay. Again, 94.5. This is 94.5. And 1110. Okay, so total distance will be 204. Sorry, it will cut the dimension. This distance will be what? 204.5 meter. Okay, this is meter, this is meter. This is the way we are representing the units. Okay, so next jo unit hai, that 176.5 represent karna hai, that I will leave to you. Aap kaise isko represent karenge ye aapko khud dekhna hai. Aapko yahan pe kya match karana hoga, last two digits 6.5. So again 6.5 check kahan pe aa raha hai, this is 136.5. okay, so out of 176.5 you will subtract 136.5, then you will represent. Okay, so that is not a big task. Okay, so हमने दो क्वेश्चंस कंप्लीट करे वर्नियर स्केल के. ओके, और नाउ विद द हेल्प ऑफ दिस क्वेश्चन आई वांट टू शो हाउ इट इज मॉडिफाइड वर्जन ऑफ द डायगोनल स्केल. ओके, लेट अस ट्राई टू सॉल्व द सेम क्वेश्चन विद द डायगोनल स्केल. ओके, सो अगर मुझे डायगोनल स्केल की हेल्प से सेम क्वेश्चन सॉल्व करना होता, मैं रफली ड्रॉ कर रहा हूँ, एक्यूरेटली ड्रॉ नहीं कर रहा. ओके, सो क्या अगेन सेम लेंथ ऑफ स्केल विल, वही 20 सेंटीमीटर आता, उसमें कोई चेंजेस नहीं है. ओके, सॉरी लेट मी चेक, 20 सेंटीमीटर ही है या नहीं है. 20 सेंटीमीटर. ओके, 20 सेंटीमीटर आता. अगेन दिस 20 सेंटीमीटर इज रिप्रेजेंटिंग 400 मीटर. तो आप इसको कितने पार्ट में डिवाइड करते, फोर पार्ट्स में. ओके, अगेन दिस जीरो, सॉरी दिस इज जीरो, दिस इज 100, 200, 300. ओके, फोर पार्ट में डिवाइड किया. अगेन आपको इंडिविजुअल किलोमीटर रीड करना है, तो आप इसको 10 पार्ट्स में डिवाइड करेंगे फर्दर. ओके, लीजिए 10 पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं. ओके, सो लेट अस से ये हमने यहाँ तक 10 पार्ट्स में डिवाइड हो गया. ओके, दिस ऑल द 10 पार्ट्स. ओके, अब 10 पार्ट्स में डिवाइड करने के बाद भी ये जो ये डिवीजन मिला है, इट इज रिप्रेजेंटिंग 10 किलोमीटर, सॉरी 10 मीटर. ओके, आपको कहाँ तक जाना है, 0.5 मीटर लीस्ट काउंट तक जाना है. सो सोच के देखिए, इट इज 10 मीटर. अगर 10 मीटर को मुझे 0.5 एक्यूरेसी तक लेके जाना है, 0.5 मीटर तक लेके जाना है, तो मुझे कितने पार्ट में डिवाइड करना होगा इसको, 20 पार्ट्स. सी दिस डिस्टेंस को अगेन डायगोनल स्केल की हेल्प से आपको 20 पार्ट्स में डिवाइड करना पड़ेगा. ओके, सो दैट विल बिकम वेरी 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 कम्बरसम और डिफिकल्ट इन केस ऑफ डायगोनल स्केल. बट इन विद द हेल्प ऑफ वर्नियर स्केल वी हैव इजिली ड्रॉ इट और रिप्रेजेंटेड इट. सो दैट इज द ब्यूटी ऑफ द वर्नियर स्केल. जो डायमेंशन और जो लीस्ट काउंट यू कैनॉट रिप्रेजेंट इन इवन डायगोनल स्केल, दैट यू कैन ईजिली रिप्रेजेंट विद द हेल्प ऑफ वर्नियर स्केल. सो दैट्स वाई वी आर यूजिंग इट, यूजिंग द वर्नियर स्केल, और वी आर सेइंग इट अ मॉडिफाइड वर्जन ऑफ द डायगोनल स्केल. ओके, नेक्स्ट थिंग जो मैंने अभी आपको क्लियर नहीं करा, मैंने पहले क्वेश्चन में बोला था आपको कि वाई वी आर यूजिंग 2 किलोमीटर, सॉरी 3 किलोमीटर इंस्टेड ऑफ 2 किलोमीटर, वो मैं आपको बाद में बताऊंगा. सी अगर मुझे यहाँ पे 2 किलोमीटर लेता मैं, सो क्या आता, ये वाला जो पार्ट है लास्ट पार्ट, ये नहीं होता, क्वेश्चन में बनता ही नहीं. ओके, सो फॉर सम टाइम अज्यूम दिस पार्ट इज नॉट देयर. तो यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है, सिर्फ 1. यू हैव टू रिप्रेजेंट 1.94, फॉर दैट यू हैव टू रिप्रेजेंट, सॉरी 1.94, फॉर दैट यू हैव टू रिप्रेजेंट 1.5 ऑन मेन स्केल. जब आपके पास सिर्फ 1 तक ही डिस्टेंस बची है, सो यू कैन नॉट रिप्रेजेंट 1.5. कैसे रिप्रेजेंट करेंगे हम लोग 1.5 जब सिर्फ 1 मीटर तक ही मेरे पास, सॉरी 1 किलोमीटर तक ही मेरे पास बचा हुआ स्केल पे.
दैट्स वाई जब भी मैं कभी भी वर्नियर स्केल यूज करूंगा हमेशा नेक्स्ट बिगर इंटीजर लूंगा जो डिविजिबल है. ओके आई होप विल गेट द आइडिया. यू हैव द आइडिया कि मैं क्यों इसको नेक्स्ट बिगर डिविजन ले रहा हूँ. ओके सो दिस इज द बेसिक ओवरऑल आइडिया ऑफ द बैकवर्ड वर्नियर स्केल. इन नेक्स्ट लेक्चर वी विल डिस्कस द फॉरवर्ड वर्नियर स्केल. अगेन जैसे मैंने बोला था कि बैकवर्ड क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि वी आर राइटिंग द डायमेंशंस इन राइट टू लेफ्ट डायरेक्शन. दैट्स वाई वी आर कॉलिंग इट बैकवर्ड वर्नियर स्केल. ओके सो दैट्स इट फॉर टुडे. नेक्स्ट लेक्चर विल डिस्कस द बैकवर्ड वर्नियर स्केल, सॉरी फॉरवर्ड वर्नियर स्केल. ओके थैंक यू.